रात का समा था। चांद महीना आसमान में रोशन था। एक तोता और कबूतर पेड़ के नीचे बैठकर बातें कर रहे थे। तोता बोला, कभी सोचा है हम दोनों उड़ते रहे पर मंजिल अलग है। कबूतर मुस्कुराया, हाँ, पर हम दोनों का आसमान एक ही है। तभी एक तीर आकर कबूतर को लग गया। तोता चीख पड़ा, उठ जा मेरे दोस्त, उठ जा। चांद ने अपनी रोशनी धीमी कर ली। तोता कबूतर के पास बैठा रहा रात भर, और सुबह होते होते ध्यान मेरा दोस्त गया। कबूतर के पंख ठंड पड़ गए। तोता उड़ा नहीं उस दिन, बस आसमान की तरफ देखकर बोला, महीना तू भी रो ले, आज मेरा दोस्त चला गया।